हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आप देख रहे हैं एमएस मल्टी अड्डा और मैं हूं मीनाक्षी। तो दोस्तों, इस बार मैं लेके आई हूं एक अनबॉक्सिंग का वीडियो, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से एक प्रोडक्ट मंगवाया था। फेविक्रिल की तरफ से एक मॉड पॉच मंगवाया था, जो कि मुझे थोड़ी देर पहले ही मिला है। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर किया जाए, क्योंकि पहली बार इंडिया ने लॉन्च किया है मॉड पॉच फेविक्रिल की तरफ से। तो आई थिंक आपको ज़रूर पसंद आएगा, तो कीप वॉचिंग। तो दोस्तों, जल्दी से जल्दी इस बॉक्स को मैं ओपन करके आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर एक टेम्पलेट है जो कि इसमें लिखा है मॉड पॉच ग्लास मीडियम, और इसका नेट वेट 240 ml में मुझे मिला है, क्योंकि मैंने दो प्रोडक्ट दो बॉटल्स मंगवाए हैं। और इसका MRP जो है यहाँ पे 300 लिखा है, और पिडलाइट इंडस्ट्रीज़ की तरफ से है। क्योंकि इंडिया ने पहली बार लॉन्च किया है, तो मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ मॉड पॉच को ओपन करने के लिए। तो दोस्तों, इसका जो पैकेजिंग है बहुत ही अच्छे से आया है। थोड़ा मेसी है बट सही है, ताकि आपका प्रोडक्ट डैमेज ना मिले। सेफली आया है, क्योंकि फ़्लिपकार्ट का हर प्रोडक्ट बहुत ही सेफली वो लोग पहुंचाते हैं। मुझे इसमें 2 बॉटल्स मिले हैं, फेविक्रिल के मॉड पॉच के 2 बॉटल्स मिले हैं। और इसका जो नेट अमाउंट है ईच बॉटल्स का, वो 120 ml में आपको मिलता है, और 150 ईच आपको पड़ जाता है इसका MRP। इसमें आप देख पा रहे हैं मॉड पॉच ग्लॉस मीडियम लिखा है, और डेकोपेज क्राफ्ट या फिर डेकोपेज गम भी या फिर ग्लू भी आप बोल सकते हैं इसको। ये वाला सीलर के लिए यूज़ होता है। कोई भी प्रोडक्ट को आप सील कर सकते हैं, लाइक कोई भी क्राफ्ट वर्क को आप सील कर सकते हैं, वाटरप्रूफ कर सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए हैं किस तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं कोई भी क्राफ्ट वर्क्स के लिए या फिर पैनल वर्क्स के लिए। कोई भी लाइक सील करना हो आपको, वाटर कलर पेंटिंग्स हो, उसको भी आप सील कर सकते हैं। और इसका जो टिप टॉप कैप दिया है ये बहुत ही अच्छा है। यानी कि आपके हिसाब के मुताबिक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कोई वेस्टेज होने की कोई डर नहीं है कि ड्राई अप हो जाएगा करके। तो आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं। कोई भी अगर छोटे उम्र का भी यूज़ करना चाहे तो कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं थोड़ा डेमो दिखा देती हूँ ग्लू का। दोस्तों, हल्का सा लाइट रनी है ये, ज़्यादा भी नहीं है रनी, और बहुत ही स्मूथ इसका जो टेक्सचर है। मैं अपने हाथ में लगा के दिखा देती हूँ कि थोड़ा सुखा के दिखा देती हूँ कि इसका जो फिनिशिंग है, कैसा फिनिशिंग है दिखाई देता है। दोस्तों, आप इसमें देख पा रहे हैं, इसमें थोड़ा ग्लॉसी फिनिश दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी तक सूखा नहीं है प्रॉपरली, तो थोड़ा टाइम लगता है। पर इसका जो फिनिश आएगा ये टोटली ग्लॉसी और ट्रांसपेरेंट क्लियर आएगा। तो दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका लिंक इसमें मिल जाएगा आपको। और ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा है आप ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, इसको आप ब्रश के ज़रिए भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कोई पतले एरिया में या फिर छोटे से एरिया में करना हो पेंट, तो इसको आप वार्निशिंग कर सकते हैं, लाइक पेपर क्राफ्ट्स वर्क में इसको आप सील कर सकते हैं। और अगर लार्ज एरिया में अगर आपको करना हो तो आप फ्लैट ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। इससे भी मैंने जो दिखाया है इससे भी ज़्यादा फ्लैट ब्रश यूज़ कर सकते हैं लार्जर एरियाज़ को वार्निशिंग या फिर मॉड पॉच को सील करने के लिए, या फिर आपके पेपर पैनल वगैरह को सील करने के लिए, फ़ोटो वर्क के लिए। तो दोस्तों, ये बहुत ही यूज़फुल रहेगा आपके लिए। मैं भी यही कहूँगी आप सबको कि आपके पास ये ज़रूर एक होना चाहिए। तो इस प्रोडक्ट को देखने के बाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए
बहुत बहुत ही धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। और अगर आप आर्ट एंड क्राफ्ट लवर हैं तो इस प्रोडक्ट को आपके पास ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत अफोर्डेबल प्राइस में आ रहा है। तो वीडियो देखने के लिए अगेन थैंक यू।